सब्सक्राइब कीजिए मैकेनिक माइंड चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। व्हाट्सअप गाइस, मैं मैकेनिक माइंड आपका फिर स्वागत करता हूँ अपने न्यू वीडियो में। आपके सामने लेकर आया हूँ मैं हीरो HF डीलक्स BS6 मॉडल। करते हैं आज इसका रिव्यू और बताते हैं इसमें क्या क्या चेंजेस आए हैं। पहले तो बात करते हैं इंजन की। तो इसमें आपके लिए 97.2 सीसी का सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक OSC इंजन मिल जाता है, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 8000 RPM का और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 6000 RPM का। आपके लिए फ्रंट और रियर ब्रेक्स ड्रम ही मिलते हैं, कोई इसमें चेंज नहीं है। फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो 9.6 लीटर का इसमें फ्यूल कैपेसिटी टैंक मिला है, जो पहले भी मिलता था। आपके लिए इसमें IV3S टेक्नोलॉजी मिल जाएगी, जो आपके लिए इसके पहले वाले मॉडल में ऑलरेडी आ चुकी है और उसमें I3S टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जो हीरो की हर बाइक में आजकल आ रही है। अब बात करते हैं इसमें क्या क्या चेंजेस आए हैं। तो इसमें आपके लिए फ्यूल सिस्टम में पहले आपके लिए कार्बोरेटर वाला मिलता था और आपके लिए चोक भी मिल जाता था उसके साथ, लेकिन इसमें आपके लिए फ्यूल इंजेक्टर वाला फ्यूल सिस्टम मिलेगा, जिससे कि बाइक और भी ज़्यादा माइलेज देगी, ऐसा कंपनी का कहना है। ठीक है, और इस बाइक की माइलेज की बात करें तो 65 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज कंपनी क्लेम करती है, लेकिन मैंने इसका ऑलरेडी माइलेज टेस्ट बना दिया है, आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो आप देख लीजिए। और इसमें ग्राफिकल बहुत अच्छे चेंजेस किए गए हैं और ज़्यादा चेंजेस नहीं है। इंडिकेटर भी पुराने दिए गए हैं इसमें। फ्रंट और रियर टायर में दोनों में अलावा व्हील्स मिल जाएंगे। डिस्क ब्रेक की नहीं है, ना ही ये ABS है बाइक। इंटीग्रेटेड ब्रेक सिस्टम इसमें आ चुका था, जो मैं ऑलरेडी पिछली वाली वीडियो जो इसके पहले मॉडल आया था उसकी मैं बना चुका हूँ। और ना ही सस्पेंशन में कोई चेंजेस हैं। ग्राफिकल बहुत अच्छे चेंजेस किए गए हैं, आप देख लीजिए इसमें बाइक में। ना ही लाइट में चेंजेस किए गए हैं। ओवरऑल बॉडी पूरी वैसी की वैसी है, सिर्फ स्टिकर में चेंजेस किए गए हैं और इसके फ्यूल सिस्टम में चेंजेस किए गए हैं। I3S टेक्नोलॉजी मिल जाएगी क्योंकि हीरो की बाइक है। देख लीजिए बाइक आप, इसमें कुछ स्टिकर के कारण इसमें और भी अट्रैक्टिव लुक दे रही है बाइक। फ्रंट में आपके लिए इसमें पहले स्टिकर वाला हीरो लिखा आता था, अब इसमें मेटेलिक टेक्स्ट से हीरो लिखा मिलेगा, जो और भी प्रीमियम लुक देगा। ये देख लीजिए बाइक का इंस्ट्रूमेंटल कंसोल है पूरा, ये मास्क वगैरह कोई चेंजेस नहीं। चालू करेंगे तो आप देख लीजिए ये येलो वाली है, ये आपके लिए BS6 का साइन है। ये देख लीजिए बहुत ही अच्छे। और एक और चीज़ इसमें किए गए हैं, इसके स्विचेस और ये इंस्ट्रूमेंटल कंसोल की जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी कर दी गई है। आप देख लीजिए कुछ और ही अच्छे स्पोर्ट बाइक टाइप के इसके जो स्विचेस थे ना इंस्ट्रूमेंटल कंसोल के, वो बहुत अच्छी कर दी गए हैं। उसकी क्वालिटी सेटिंग में कोई भी चेंजेस नहीं है, वही की वही सेटिंग है इसमें आपके लिए किक और सेल्फ दोनों ही मॉडल अवेलेबल हैं। आपको जैसा परचेस करना हो वैसा आप कर सकते हैं। और इसमें ये 5 कलर में आप मार्केट में अवेलेबल है, ग्रीन, ग्रे, ब्लैक, ब्लू और रेड। ये आपके सामने ब्लैक खड़ा हुआ है मॉडल, देख लीजिए। जैसे मैं टैग की बात कर रहा था, H का टैग मिलेगा और टायर्स में भी कोई चेंजेस नहीं है, वही की वही टायर्स हैं। इसकी प्राइस की बात करें तो ये ऑन रोड मिलेगी आपके लिए 57,000 रुपीज़ की। और ये मेरी तरफ से इस बाइक के लिए थम्स अप है, क्योंकि ये इसका माइलेज भी मैं कर चुका हूँ। माइलेज भी इसने अच्छा दिया था, करीब 60 का माइलेज दिया था। 65 और 70 कंपनी क्लेम करती हैं और एग्जैक्ट ऑलमोस्ट उतना ही दिया था इसने। बाइक एकदम बहुत ही शानदार है। क्वालिटी में थोड़ी बहुत चेंजेस किए गए हैं इसके बॉडी में, और कोई चेंजेस नहीं है। स्टिकर्स में ग्राफिकल चेंजेस किए गए हैं। मड गार्ड में पहले सिंपल आता था, वो मड गार्ड में डिज़ाइन दे दी गई है और कोई चेंजेस नहीं है। इंजन भी पहला जैसा है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। हमारे चैनल को ऐसे ही प्यार बनाए रखें।